हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है आप। आज मैं आपको एक केजियन गोट फार्म पे लेके आया हूँ। आज की तारीख है 18 जून 2026 का वीडियो शूट कर रहा हूँ। अभी शाम का टाइम हो रहा है, तो अभी फार्म पे 200 बकरे अवेलेबल खड़े हैं। मिलते हैं रतन भाई से। तो नमस्ते रतन भाई। नमस्कार सर। तो अभी अपने पास क्या स्टॉक है? अभी मेरे पास में 300 पीस का ऑर्डर है, जो मेरा माल जाएगा केरला के अंदर। अभी ये 200 पीस तो रेडी में हो चुके हैं, 100 पीस और करने कल, और कल लोडिंग होगा ये मेरे पास में माल। और सारा का सारा माल है, ब्लैक माल है, पूरा का पूरा कटिंग पर बस का माल है। दिखा सकते हैं बच्चे आप, ये बच्चे दिखा सकते हैं, बिल्कुल छोटे कान वाला। केरला, कर्नाटक, मदुरई, तमिलनाडु, साउथ के अंदर बिल्कुल छोटे कान मांगते हैं। और इसमें पूरा का पूरा माल ब्लैक है मेरे पास में। 50% माल है वो ब्लैक है, ये देख सकते हैं। गट इसका माल वजन क्या आ जाएगा? इसका वजन आ जाएगा लमसम 27 kg के आसपास। बच्चा भरा हुआ बच्चा है, फिटिंग बच्चा है, डबल हड्डी के अंदर गट माल बिल्कुल एकदम। ये देख सकते हो पूरा लाइव स्टॉक है। 200 पीस 100 बकरे और आ रहे हैं। वो कल शाम को गाड़ी लोडिंग होगी। किसी भाई को लेना हो तो कांटेक्ट कर सकते हो। बिना एडवांस आपको माल मिल जाएगा। केरला, तमिलनाडु, चेन्नई, आसाम, कर्नाटक, कहीं से भी हो, पूरा ऑल इंडिया ट्रांसपोर्ट अवेलेबल मिलेगा। रहने पहने खाने पीने की पूरी फैसिलिटी अवेलेबल मिल जाएगी। और जो भाई आना चाहता है तो बिल्कुल आ सकते हो। आपको देख सकते हैं बच्चे दिखाई भैया दर्शकों को, ये वाला बच्चा दिखाइए। ये कौन सा ब्रीड है? ये अजमेरी ब्रीड के अंदर है। कान बिल्कुल छोटे है, क्योंकि मेरे पास में जो ऑर्डर है अभी, ये बिल्कुल कान छोटे वाला ऑर्डर है। हर बच्चे के कान छोटे मिलेंगे, क्योंकि ये छोटे कान की बहुत ज्यादा डिमांड है। देख सकते हैं ये बच्चा, देख सकते हैं बिल्कुल छोटा कान है। माल देखिए, चमक देखिए बच्चे की। इसका बॉडी वेट के बारे में बात करें तो अपन ये इसकी मटन की मात्रा ज्यादा आएगी और बॉडी वेट कम आएगा। इसमें 60% मटन है, दिखा सकते हैं आप। चमक देखिए। जिंदा वजन क्या आ जाएगा? बिल्कुल इसका जिंदा वजन आ जाएगा लमसम 24 kg के आसपास। जी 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 जी। और पूरा का पूरा माल है मेरा, ये 300 पीस का ऑर्डर है। कोई भी भाई अगर केरला, कर्नाटक ऐसा माल लेना चाहो तो आप मेरे से संपर्क कर सकते हैं। और माल दिखा सकते हैं, पूरा ब्लैक माल है और छोटे कान वाले। आप हर बच्चे को दिखाओ, जिससे छोटे कान नजर आएंगे आपको। बच्चे देख सकते हैं, पूरे का पूरा गट माल है। डबल हड्डी के अंदर भी बोल सकते हैं। एडवांस टोकन के बारे में बात करें तो मेरे फार्म पर हम एडवांस टोकन किसी से लेते नहीं है। और माल कस्टमर को मनपसंद की देते हैं, क्योंकि हमारा फार्म में जो क्वांटिटी के अंदर काम करने वाला आदमी है हम। और पूरा बिल्कुल विस्तार से आप बता सकते हैं कि जानकारी ऐसी दो कि अगले कस्टमर को घर तक माल पहुंचाने की जवाबदारी पूरी हमारी रहती है। जो हमारे फार्म से लोड होके जाता है, अगले के घर तक पहुंचाने का सारा हमारा काम रहता है। और बच्चे दिखा सकते हैं, पूरा लाजवाब लोड है। ये 300 पीस का ऑर्डर है। ये बच्चे दिखा सकते हैं, दर्शकों को ये दिखाइए। ये कौन से कलर में आ गया? ये सोजत बोल सकते हैं इनको, लेकिन कान बिल्कुल छोटा है। इसका भी छोटा कान है, बिल्कुल छोटे कान वाले। बिल्कुल कर्नाटक में, साउथ में, केरला में हर बच्चा आपको छोटा कान का नजर आएगा। क्योंकि मेरा कस्टमर है जिनका ऑर्डर यही है। ये मेरा माल जा रहा है समित भाई। जी जी। पूरा माल ऑनलाइन जा रहा है या कस्टमर इधर आया था? नहीं, मेरे पास में 5 लाख रुपए एडवांस डाले उन्होंने। मैं तो मना कर रहा था, भाई मेरे को एडवांस नहीं चाहिए, आप खुद आओ। लेकिन वो कह रहा मेरे पास टाइम नहीं है रतन भाई। समय के अभाव को देखते हुए उन्होंने 5 लाख रुपए मेरे अकाउंट में डाले हैं। बाकी पूरा कलेक्शन 300 पीस का रेडी हो जाएगा। परसों वो आने वाले हैं। तो करीब करीब मेरा माल है जो ये ऑनलाइन ही जाता है। करीब करीब ऑनलाइन में लेता नहीं हूँ, लेकिन कस्टमर खुद दे देते हैं मेरे को ऑनलाइन। ये दिखा सकते हैं, बिल्कुल हर बच्चे के छोटे कान नजर आएंगे। आप दिखा सकते हैं, ये छोटे कान वाला है। क्यों उन्होंने बोला कि रतन भाई, मैंने उनको बोला कि भाई मैं एडवांस टोकन लेता नहीं, लेकिन ये छोटे कान की डिमांड होती नहीं, इनके लिए थोड़ा टाइम चाहिए मेरे को। ये देख सकते हैं, हर बच्चे के छोटे कान दिखाऊंगा मैं आपको। कोई सा बच्चे दिखा लो आप, पूरे छोटे कान वाले बच्चे हैं मेरे पास में। तो जो भी भाई लेना चाहते हो तो कांटेक्ट कर सकते हो। ये देखो हर बकरे के छोटे कान है। क्योंकि मेरे पास ऑर्डर ही ऐसा है कि छोटे छोटे कान वाले मेरे को छोटे कान वाले चाहिए। और ब्लैक और देसी माल चाहिए, बिल्कुल छोटा कान वाला। देखिए अब और दिखा रहा हूँ मैं, हर बच्चे को आपको दिखा रहा हूँ, एक एक बच्चे को। ये देखिए इसकी चमक दिखाई बच्चे की। ये देखिए कान दिखाइए बच्चों के, बिल्कुल छोटे कान और ब्लैक बच्चा। पूरा का पूरा देसी माल है ये पूरा। लेकिन ऐसे माल के लिए थोड़ा बहुत समय देना पड़ता है। 300 पीस कितने दिन में कलेक्शन कर दोगे? जी, ये छोटे कान वाले के लिए मैंने 3 दिन का टाइम लिया। बाकी ऐसा देसी माल लंबे कान वाला चाहिए तो मैं 1 दिन में करवा देता हूँ। लेकिन ये छोटे कान वाले ना बच्चे और ब्लैक बच्चे, इनको ढूंढ के लेकर आना पड़ता है। लेकिन सारे बच्चे दिखा सकते हैं, पूरे के पूरे बच्चे दिखाइए आप। तो जो भी भाई देख सकते हो, अभी लाइव स्टॉक है। ये कल का गाड़ी लोडिंग होगा 19 मई 2026 को ये गाड़ी लोडिंग हो जाएगी। ये माल पूरा ऑनलाइन जा रहा है इन भैया का। जो भी भाई इंटरेस्टेड हो तो कॉल कर सकते हो। ये देख सकते हो पूरा, इसमें अधिकतर आपको 100 में से 90% ब्लैक माल मिलेगा। ये देख सकते हो, पूरे घोड़े जैसे बकरे हैं। एवरेज भी इनका आ जाएगा 20 से लेकर 40 किलो के लमसम आएगा। नहीं, उनकी डिमांड यही है भैया 20 kg प्लस और 40 kg के अंदर सारा का सारा माल चाहिए। तो मैंने उस हिसाब से इनका ये कलेक्शन करा पूरा का पूरा। आप दिखा सकते हैं, इसमें भारी बकरे भी है, छोटे बकरे भी है, लेकिन पूरा ब्लैक बच्चे हैं ये सारा का सारा। और मेरे एड्रेस के बारे में बताऊं तो मेरा एड्रेस है रेलवे स्टेशन से मात्र
15 किलोमीटर की दूरी पर भाटी घाटी सिक्कर रोड पर अपना ये फार्म लोकेटेड है और माल देख सकते हैं 24 घंटा। जैसे कोई कस्टमर फ्लाइट से आता जाना चाहता है वहाँ जयपुर, तो वहाँ से पिकअप करवा लोगे? जयपुर से भी कर लेंगे अपन, और अजमेर से रेलवे स्टेशन से भी करते हैं और हमेशा करते हैं। जी जी। और रहने पहने खाने पीने की पूरी फैसिलिटी अवेलेबल है? सारे लेट बाथरूम बने हुए हैं, 2 रूम बने हुए हैं, खाना बनाने वाला आदमी रख रखा है और सारी व्यवस्था कर रखी है कस्टमर को रुकने की, लाने ले जाने की, और हमारे जो फार्म से लोड होता है अगले के घर तक पहुंचाने की सारी जवाबदारी हमारी रहती है। और कौन से ब्रीड पे काम करते हो आप? जी मेरा कटिंग पे भी मेरा काम है, और मेरा फार्म का जितने भी LNM के जो बड़े बड़े इंडिया के अंदर जो बड़े बड़े फार्म हैं उन पर सब जगह मेरा माल जाता है। युवान एग्रो हो गया, हमारा पातड़ी का माइन है, राहुल भाई कामकर हो गया, जो बड़े बड़े फार्म है ना इंडिया के अंदर, वहाँ पे सारा माल हमारा ही जाता है। जैसे भोपाल में समीर भाई हो गया, उनके वाइट माल, प्रेग्नेंट बकरियाँ, सिरो अजमेरी गुजरी, और बकरियों को प्रेग्नेंट की बकरियाँ भी दिखा सकते हैं। तो उधर वो बकरियाँ भी खड़ी है, ये देख सकते हो बकरियाँ खड़ी है। प्रेग्नेंट बकरी का लोड भी मेरे पास रेडी के अंदर रहता है हमेशा। किसी भी टाइम को आप आओ, आपको बकरियाँ मिलेगी, पूरी प्रेग्नेंट बकरियाँ, और पूरा गोल्ड माल है, दिखा सकते हैं आप। सिरोही गुजरी स्पोर्ट कलर के अंदर सारी बकरियाँ रखते हैं अपन। ये देख सकते हो, जो भी भाई लेना चाहते हो तो कांटेक्ट कर सकते हो, अभी इनके पास अवेलेबल है। कल गाड़ी लोडिंग होगी 300 बकरे। और एक बार भैया का पूरा एड्रेस ले लेते हैं। जो भी भाई इनके यूट्यूब चैनल पे नहीं है तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, जब भी आंदा वीडियो अपलोड होगी तो आपको नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो एक बार भैया आपका एड्रेस बता दो प्रॉपर, और जो भी आप ब्रीड पे कौन सी ब्रीड पे काम करते हो वो भी बता दो। देखिए मेरा माल ज़्यादा करके साउथ में जाता है, कर्नाटक, केरला, तमिलनाडु, आंध्रा, यहाँ पे माल जाता है मेरा। और वो छोटे कानों वाला ब्लैक बच्चे जिसको भी चाहिए, काला घासलेट बोलते हैं हम राजस्थानी भाषा का, मानिए केरोसिन है, बिल्कुल काला बच्चे, ऐसा केरोसिन ब्लैक बच्चे किसको भी चाहिए तो आप हमारे से संपर्क कर सकते हैं। छोटे कान वाले के लिए हमारे को 2 दिन का टाइम देना पड़ता है, क्योंकि छोटे कान वाले को ढूंढने में थोड़ा हमारे को समय लगता है। बाकी माल अपन कस्टमर जो अपनी डिमांड करता है उस हिसाब से अपन उनको माल प्रोवाइड करा सकते हैं। आपका एक बार एड्रेस बता दो और मोबाइल नंबर बोल दो। जी मेरे मोबाइल नंबर है 9571423833, और मेरा एड्रेस है रेलवे स्टेशन से मात्र 15 किलोमीटर दूर पर सिक्कर भाटी घाटी पर अपना फार्म लोकेटेड है। और अगर मेरे चैनल पर अगर नए हो तो इसको सब्सक्राइब करें, ताकि आने वाले वीडियो की वेरिफिकेशन आपको अच्छी तरह से मिल सके। अच्छी जानकारियाँ, अच्छी बकरी की क्वालिटी और अच्छा माल आपको मैं दिखा सकता हूँ। नमस्कार दोस्तों।